नमस्ते स्टूडेंट्स, खुश रहो बिटियो। आई JVN डॉक्टर नरेंद्र सिंह शेखावत, असिस्टेंट प्रोफेसर कम क्लिनिकल कंसल्टेंट, डिपार्टमेंट ऑफ शल्य तंत्र, फैकल्टी ऑफ आयुर्वेदिक साइंस, ज्योति विद्यापीठ यूनिवर्सिटी जयपुर। इन प्रीवियस क्लास वी डिस्कस द सम पार्ट ऑफ द एनाटॉमी ऑफ प्रोस्टेट। इन टुडेज क्लास वी विल डिस्कस द रेस्ट पार्ट ऑफ एनाटॉमी ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड। लेट्स बिगिन द जोन्स ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड। सेजाइटल व्यू, दिस इज द सेजाइटल व्यू ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड। एज यू कैन सी, एंटीरियर लोब, मिडल लोब, पोस्टीरियर लोब, सेमिनल वेसिकल, रेक्टम, डेनोवल फेसिया, डीप डीप ट्रांसवर्स पेरिनल मसल्स, बेस ऑफ प्रोस्टेट, प्यूबिक बोन, प्यूबो प्रोस्टेटिक लिगामेंट, अपेक्स ऑफ प्रोस्टेट, एनिस एंड यूरेथ्रा। पॉसिबिलिटीज ऑफ डिजीज इन दैट बेस जोन वाइज, प्रोस्टेट कार्सिनोमा विल appear in peripheral zone, BPH appear in transitional zone, chronic prostate in peripheral zone. In this picture you can see prostate anatomy, organization of the prostate gland, peripheral zone, central zone, transitional zone. There are three types of zone. Seminal, as you can see, seminal vesicle, vasa deferens, ejaculatory duct. Prostate urethra and membrane. Here you can see down membrane urethra. This is also the another view of prostate gland. This is another view of prostate gland. As you can see, fascia, facial relations. The prostate is related to the two capsules and one fascia behind. Capsule, the two capsule formed by the condensation of the prostate at periphery. False capsule formed by the visceral layer by the pelvic fascia. The prostatic venous plexus lies between these capsules. Surgical capsule formed by the non-adenomatous tissue of prostate, which is pushed by the hypertrophied gland of the periphery. Fascia behind the prostate. It is also known as rectovesicle. Is also known as rectovesicle, prostoperitoneal denervation fascia. Structures inside and around the prostate. Urethra is divided into three parts. Prostatic urethra is divided into three parts. Prostatic urethra, widest and most dilatable part. Membrane urethra, shortest and least dilatable part. Sponge urethra. Sphincters, internal sphincter, sphincter vessae at the neck of bladder, external sphincter or sphincter urethrae. Relations, base, neck of bladder, inferior external urethral sphincter, posterior denovular fascia, laterally levator any muscles, blood supply, as you can see in this way. This is the view of physiology of prostate gland. The testicular hormones. The testicular hormones regulate the prostate. Testosterone is secreted by leading cells of testes. In the absence of the both testes, testicular hormones, the prostate fails to develop. The prostate secretes the specific fluid, prostatic fluid, which provide 10 to 20% volume of ejaculation. It contains the prostaglandin enzyme and acid phosphate. It has antibacterial properties, which helps to prevent UTI. Prostate also secretes a glycoproteinase fluid, which is known as PSA.
The PSA actually liquefies the semen and allows the sperm to swim freely. It is the best tumor marker for the carcinoma of prostate. Normal value of PSA less than 4 nanomole per milliliter, normal 4 to 8 BPS, 9 to 10. Diagnosed for BPN suggestion for carcinoma. More than 10 suggestion for this cancer prostate. So, friends, this is all about the anatomy of. Again, this session is powered by digital session, digital version 2.0, Jyoti Vidyapeeth Women's University, Jaipur. I hope you are satisfied with this digital session. If you have any doubts and queries, please mention comment box. I will resolve it soon. Thank you, students. Namaste, students. I, JVN Dr. Naren Singh Sehgawat, Assistant Professor, Department of Shalya Tantra, Faculty of Ayurvedic Science, Jyoti Vidyapeeth Women's University, Jaipur. In previous class, we discussed about anatomy of chest, then hemothorax, then empyema, then pneumothorax. Now, we will discuss pleural effusion in today's class. Let's start from pleural effusion. What is the pleural effusion? Pleural effusion means fluid accumulation in the pleural space occurs in acute or chronic disease of the pleura. Means कोई भी pleura की acute or chronic disease की वजह से fluid का accumulation हो जाए कहाँ पे pleural space में. With the exception of primary pleural disease such as malignancy or tuberculosis, most often pleural effusion is a sign of disease and not a disease itself. Pleural effusion एक तरह से एक disease का sign है ना कि एक तरह से disease है क्योंकि और जैसे मेलिग्नेंसी में ट्यूबरक्लोसिस में इन डिजीज के अंदर प्लूरल इफ्यूजन होता है फ्लूड का एक्यूमुलेशन होता है प्लूरल स्पेस में इसलिए एक तरह से एक सिम्टम्स है किसी डिजीज का कॉजेज ऑफ प्लूरल इफ्यूजन इसके इफ्यूजन के कॉजेज क्या क्या हो सकते हैं जैसे ट्रांजुडेट कॉजेज मीन्स इसमें क्या क्या इंक्लूडेड है इंक्रीज हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ये किसमें होता है कंजेस्टिव हार्ट फेलियर में डिक्रीज ऑनकोटिक प्रेशर की वजह से जो कोज होता है वो किस किस डिजीज में होता है लिवर सिरोसिस में नेफ्रोटिक सिंड्रोम में एक्यूट ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस में सीवियर हाइपोनेट्रेमिया में मिक्सेडिमा में मैक सिंड्रोम में इन एंड पेरिटोनियल डायलिसिस में सार्कोइडोसिस में इनमें ये डिक्रीज ऑनकोटिक प्रेशर मिलता है उसकी वजह से ट्रांजुडेट होती है ट्रांजुडेट मतलब एक फ्लूड का कलेक्शन होता है तो ये कोजेज है ट्रांजुडेट एक्जुडेट में सेकंड अपन पढ़ रहे हैं एक्जुडेट में कौन कौन से कोजेज हो सकते हैं जैसे इन्फ्लामेटरी कंडीशन ऑफ प्लूरा की कोई इन्फ्लामेटरी कंडीशन जैसे ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरियल निमोनिया वायरल निमोनिया फंगल इन्फेक्शन पैरासिटिक इन्फेक्शन ईटीसी या पल्मोनरी एल्बोलिज्म सेकंड कोज बी कोलेजियन वेस्कुलर डिजीज कौन कौन से हो सकते हैं सिस्टमिक ल्यूपस एरिथेमेटस जिसको SLE अपन बोलते हैं सिस्टमिक ल्यूपस एरिथेमेटस सेकेंड रूमेटॉइड आर्थराइटिस ये है कोलेजन वेस्कुलर डिजीज ठीक है सी डिसऑर्डर ऑफ एडजॉइनिंग स्ट्रक्चर्स जो एडजॉइनिंग स्ट्रक्चर्स आसपास के स्ट्रक्चर्स है उनकी वजह से उनमें डिसऑर्डर्स की वजह से अगर कोई फ्लूड कलेक्शन होता है तो वो कॉजेज इसमें इंक्लूड करते हैं जैसे इसोफेजियल रप्चर होता है डायफ्रामेटिक हर्निया हो गया लिवर एब्सेस हो गई सबफ्रेनिक एब्सेस हो गई या पैनक्रियाटाइटिस हो गया क्लियर स्टूडेंट्स डी मैलेग्नेंसी कोई भी मैलेग्नेंसी जैसे मैलेग्नेंसी ऑफ लंग्स हो सकता है या मिडेस्टाइन और अदर लिम्फ नोड की वजह से हो सकता है या मेसोथेलियमिया हो सकता है सुपीरियर वेना कावा का ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से हो सकता है इन सब की वजह से मैलेग्नेंसी इन मैलेग्नेंसी की वजह से भी वहां पे फ्लूड कलेक्शन हो सकता है फिर मिडेस्टाइनाइटिस जो मीडियम स्टाइनम जो स्ट्रक्चर था स्पेस था उसके अगर कोई इन्फ्लामेशन की जैसे कोई चेस्ट वाल इंजरी हो गई या काइलोथोरेक्स हो गया या हीमोथोरेक्स हो गया मतलब काइल्स कलेक्शन हो गया बाइल्स कलेक्शन हो गया किसमें थोरेक्स में या फिर ब्लड कलेक्शन हो गया किसमें थोरेक्स में ये सारे कॉजेज इसमें हो सकते हैं और भी बहुत सारे कॉजेज है पोस्टीरियर फिशर में
यूरेमिया, ये सारे कॉजेज इसके। अब प्लूरल इफ्यूजन, व्हाट इज द साइन ऑफ प्लूरल इफ्यूजन? फ्लूड कलेक्शन इन प्लूरल इफ्यूजन में क्या होता है? प्लूरल इफ्यूजन में फ्लूड कलेक्शन जो इस डायग्राम में दिख रहा है आपको कि प्लूरल स्पेस के अंदर फ्लूड एक्यूमुलेशन हो रखा है, उसकी वजह से जो लंग्स है वो कोलेप्स हो गया, उसमें प्रेस, उसमें कॉन्ट्रेक्शन, उसमें वो डिमेंस्ड हो गया है। ठीक है, ये किसकी वजह से होता है? प्लूरल स्पेस में राइट लंग्स में कलेक्शन, फ्लूड कलेक्शन की, हेल्थी लंग, लेफ्ट लंग हेल्थी लंग। आपको भी कॉजेज बताए थे, ट्रांजुडेट और एग्जुडेट। तो प्लूरल इफ्यूजन कैन बी क्लासिफाइड इनटू टू ग्रुप, ट्रांजुडेट और एग्जुडेट। ट्रांजुडेट कोई डिजीज की वजह से, एग्जुडेट मतलब कोई इन्फ्लामेशन प्रोसीजर की वजह से। क्लियर स्टूडेंट्स? क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या होंगे? क्लासिकल प्रेजेंटेशन इज इन इज प्लूरोटिक चेस्ट पेन एंड फ्यूर। जो चेस्ट में पेन होगा और फीवर होगा उसकी वजह से, क्योंकि वहां पे फॉरेन बॉडी में फ्लूड कलेक्शन हो गया है। जो रेस्पिरेशन होगा एग्रीवेटेड हो जाएगा, फीवर प्रेजेंट हो जाएगा। तो जो जिसमें एग्जुडेट आपको मिलता है उसके अंदर फीवर मिलेगा, क्योंकि वहां पे इन्फ्लामेटरी इन्फेक्टिव पैथोलॉजी है वहां पे। इसलिए इट लार्ज इफ्यूजन, देयर मे बी हीमोडायनेमिक डिस्टर्बेंस रिजल्टिंग इन डिस्निया एंड कार्डिक एम्बेसमेंट। तो इसमें लार्ज इफ्यूजन मिलेगा, हीमोडायनेमिक डिस्टर्बेंस मिलेगा, डिस्निया मिलेगा और कार्डिक डिस्टर्बेंस मिलेगा, एम्बेसमेंट। फिजिकल एग्जामिनेशन में क्या होगा? फिजिकल एग्जामिनेशन में अपन कुछ मूवमेंट्स देखते हैं, अफेक्टेड साइड के जो लंग्स है उसके मूवमेंट्स अपन देखते हैं। विद ए लार्ज इफ्यूजन द पेशेंट इज मोर कम्फर्टेबल इन सिटिंग पोस्चर। लार्ज इफ्यूजन होगा उसके अंदर पेशेंट क्या होगा, सिटिंग पोस्चर में कम्फर्ट फील करेगा। क्यों? सिटिंग पोजिशन में जो जो फ्लूड है वो लंग्स के बेस में चला जाएगा, जिससे लंग्स पे प्रेशर क्रिएट कम होगा, इसलिए वहां पे पेशेंट इजीली कंफर्टेबल फील। देयर इज इंपेयर्ड वोकल फेमिटस होगा, स्टोनी डलनेस होगी, परक्यूजन ऑन द अफेक्टेड एरिया होगा, ब्रीथ साउंड कम हो जाएगी या एब्सेंट हो जाएगी। ठीक है, ये बहुत सारे इसमें आपको मिलेंगे। ठीक है, इन्वेस्टिगेशन अपन क्या क्या करा सकते हैं? सीबीसी कराएंगे, ईएसआर कराएंगे, एसिड एफ भी कराएंगे, एसिड फास्ट और ट्यूबरकुलर बेसिलाई का अपन स्पूटम एग्जामिनेशन कराएंगे, मोंटोक्स टेस्ट कराएंगे, सीरोलॉजिकल टेस्ट अपन एंटी न्यूक्लियर एंड रिमोटेड फैक्टर्स का टेस्ट कराएंगे वो सस्पेक्टेड कोलिजन डिसऑर्डर्स के लिए। ठीक है, चेस्ट एक्सरे मोस्ट इंपॉर्टेंट, चेस्ट एक्सरे अपन देखेंगे, डिपेंड ऑन द अमाउंट ऑफ फ्लूड, उससे क्या होगा, अमाउंट ऑफ फ्लूड का पता चलेगा, एक्सो ब्लंटिंग, कोस्ट ऑफ फ्रैगमेंट, एंगल, जो उसकी मीडियस्टाइनम की स्ट्रक्चर वो उसमें दिखाई देगी, तो ये चेस्ट एक्सरे इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ये जो डायग्राम, दिस डायग्राम इज शोइंग द फ्लूड कलेक्शन इन लेफ्ट लंग। तो एक्स रे शो लेफ्ट साइडेड प्लूरल इफ्यूजन, डार्क शेडो डिनोट्स एयर फील्ड लंग्स एंड व्हाइट शेडो डिनोट्स फ्लूड। जो डार्क शेडो है लंग्स की, उस लंग्स में वो नॉर्मल हेल्थी लंग्स है, लेकिन जो फ्लूड कलेक्शन की वजह से क्या हो गया, वो व्हाइट शेडो बन गया, डिनोट्स फ्लूड। डायग्नोस्टिक प्लूरल एस्पिरेशन एग्जामिनेशन, अपन प्लूरल इफ्यूजन प्लूरल एस्पिरेशन करेंगे और उसका एग्जामिनेशन करेंगे। ठीक है, कैन बी थोरेकोसेंटेसिस, इसमें अपन ट्रीटमेंट जो करेंगे वो है थोरेकोसेंटेसिस। थोरेकोसेंटेसिस में क्या होता है, इसका ट्रीटमेंट में थोरेकोसेंटेसिस आल्सो नोन एज थोरेकोसेंटेसिस और थोरेकोसेंटेसिस आल्सो नोन एज थोरेसेंटेसिस और प्लूरल टैप is an invasive procedure to remove fluid or air from pleural space for diagnosis or therapeutic purpose. Thoracocentesis ka apan use diagnosis purpose ke liye bhi kar sakte hain aur therapeutic purpose ke liye bhi kar sakte hain. Isme abnormal air ka bhi apan remove kar sakte hain, evacuate kar sakte hain aur wahan se fluid bhi collection fluid bhi apan remove kar sakte hain. To thoracocentesis ka use apan pneumothorax treatment ke liye bhi kar sakte hain aur प्लूरल इफ्यूजन के लिए भी। एक कैनुला और होलो नीडल्स इज केयरफुली इंट्रोड्यूस इनटू द थोरेक्स थ्रू द मिड एक्सिलरी लाइन। मिड एक्सिलरी लाइन से अपन उसके, ये मिड एक्सिलरी लाइन, यहाँ से अपन लेफ्ट साइड में मिड एक्सिलरी लाइन से इसके साइड में ये डायग्राम में दिखा रखा है, लाइन से अपन 8th और 9th और 10th इंटरकोस्टल स्पेस में अपन डालेंगे। The maximum recommended limit is 1000 to 1500 mm single thoracocentesis.
ये मिड एक्सिलरी लाइन से अपन उसमें डालेंगे, और ये 8, 9, 10 और 10th इंटरकोस्टल स्पेस में अपन उसके डालेंगे, ठीक है। उसमें अपन ये नीडल डालेंगे और एक सिंगल बार में अपन कितना 1000 से 15 ml फ्लूड वहां से कलेक्शन अपन रिमूव करेंगे। दिस इज शोइंग द थोरेकोसेंटेसिस, ठीक है। दिस इज द ट्रीटमेंट ऑफ थोरेको, सॉरी, दिस इज द ट्रीटमेंट ऑफ प्लूरल इफ्यूजन। ये स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट द प्लूरल इफ्यूजन। थैंक्स स्टूडेंट्स।